अस्सलाम वालेकुम, लेट्स मेक मेन स्पेगेटी रमदान सीरीज़ एपिसोड नंबर 17। सबसे पहले एक पैन में ऑयल लेंगे, चॉप्ड अनियन ऐड करेंगे, सॉटे करने के बाद कीमा ऐड कर देंगे, उसके बाद गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे और अच्छे से कुक कर लेंगे। उसके बाद टमेटो पेस्ट ऐड करेंगे, कुछ स्पाइसेस आएंगी, ब्लैक पेपर, सॉल्ट और रेड चिली पाउडर और अच्छे से कुक कर लेंगे। बुनाई हो जाए तो थोड़ा सा पानी डाल के कीमे को सॉफ्ट होने देंगे। कीमा सॉफ्ट हो जाए, पानी बचेगा तो उसे ड्राई आउट कर लेंगे। उसके बाद टमेटो पेस्ट ऐड करेंगे और इसकी भी अच्छे से बुनाई कर लेंगे। ऑयल सेपरेट हो जाए तो अपनी बॉइल्ड स्पेगेटी ऐड कर देंगे एंड दैट इज इट। सब क्वांटिटीज मेंशन है कैप्शन में, सो डू ट्राई। योर इजी पीजी स्पेगेटी इज रेडी। अल्लाह हाफिज़।